क्या आपको भी खांसी, थकान और सोर थ्रोट की प्रॉब्लम है? हो सकता है ये JN1 वायरस के कारण है, जो कि कोविड का एक नया वेरिएंट है। जो अब दुनिया भर में केसेस बढ़ रहे हैं। सिम्टम्स ज्यादा सीवियर नहीं है, बट फैलने की स्पीड हाई है। लेकिन हाई रिस्क पेशेंट में ज्यादा डेंजरस हो सकता है। अगर आपको भी माइल्ड सिम्टम्स महसूस हो रहे हैं, तो मास्क पहनो, रेस्ट करो, क्राउडेड एरिया अवॉइड करो। एल्डरली और डायबिटिक पेशेंट ज्यादा हाई रिस्क में है, क्योंकि उनकी इम्यूनिटी लो होती है। छोटा नाम है, बट इग्नोर करना गलती हो सकती है, इसलिए शेयर करो, अवेयरनेस फैलाओ।